2018. Apeejay Jalandhar Carnival is not just a function beginning in the morning, winding up in the evening, everybody goes home and forgets. No, it's not like that. It's a threshold. A threshold of the journey of self-realization, self-exploration, and self-confidence. God has bestowed us with so much of potential. Potential which is left for us to realize. We are all made the same. God has all given us all the physical facilities, all the mental facilities, but it has been left to us which aspect of our personality we are going to explore and harness in our life. When we talk about potential, when we talk about winners, when we talk about successful people, so the Talent Carnival, which officially commences today, is only a beginning. Before today even, the auditions which were kept for different items, they had already begun 20 days back. The teachers, the hardworking, the dedicated teachers of Apeejay College of Fine Arts, always looking for people with such potential. Auditions, the people who are going to watch, witness on stage today, they have gone through different levels of auditions. The teachers have been spending day and night to nurture them, to guide them, how they are going to come on this, because this stage of Apeejay has given so many talented people to not only the society, but to the film industry, to TV industry, and to the world. So I really wish that you join your hands for the stage of Apeejay College of Fine Arts. The Fine Arts items will be held in the Fine Arts Hall and BFA department. The literary items are being held in the video conference room C block. The Rangoli competition is being held at the reception, and the judges are Madam Monica Anand and Dr. Gagan Gambhir. The Fulgari competition is done in the Home Science Lab, and the judges are Madam Rajni Gupta and Dr. Gagan. Also, the final round for the music instrumental, followed by music vocal and dance, will be held here in the auditorium itself. And the judges for music instrumental are Dr. Anita Oberoi and Dr. Anupam Sood. The judges for the music vocal competition are Dr. Vivek and Madam Seema Chadda and Madam Jyoti Sharma. And our judges for dance competition are Dr. Vyas and Dr. Rimpi Agarwal. Please give them a huge round of applause. Punjab, panch daryama di tarti. Yodhe peera fakira di tarti. Jithe nachda sara Punjab, tol di taal utte. Jithe vajdi ranje di vanjali, jithe tadakde dil, lok saaza de utte. Thank you.
आइए पढ़ते हैं आज की एक छोटी सी पंजाबी की खबर। बिक गईया दुकाना, बिक गए मकान, इतों तक बिक गया ईमान। अज बिकेगा साडा भारत देश महान, साडा भारत देश महान। भारत देश बिकाऊ है, भारत देश बिकाऊ है, भारत देश बिकाऊ है। मैं भारत देश का पिए आज 72 साल की आजादी तो बाद भारत नू बेच रहा है। है कोई जो भारत नू खरीद सके? अलग निरंजन, राम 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 राम। हम पंडित लोग हैं। अरे इस भारत देश पर मंगल की माया है, शनि की काया है। इस पर इसको तो झाड़ फूंक कर ठीक करना पड़ेगा। ये भारत देश हमारे हवाले कर दिया जाए, और वैसे भी इस हालत में भारत को कौन खरीदेगा? मैं भारत देश मेरी इस हालत में जिम्मेवार कोई बहुत बड़े आदमी कोई नेता नहीं है। मेरी तो इस हालत में जिम्मेवार तुसी सारे हो। पंडित जी लखा धर्म है इस देश दे विच, मैं किसे एक धर्म का नहीं हो सकता। कोई होर है जो मैनू खरीद सके? मित्रा हम नेता लोग 1947 की आजादी के बाद भारत को संभालते आए और आगे भी हम ही संभालते रहेंगे। ए भारत कीमत बता, कीमत। मेरी कीमत, कीमत सिर्फ ईमानदारी है नेता जी। थोड़े को मन्या 1947 की आजादी तो बाद तुसी मैनू सामने आए हो, पर इस तो वधिया हालात तो मेरे आजादी तो पहला से। सोने की चिड़िया आखदे सी लोक मैनू, सोने की चिड़िया। और तुहाडे तो चंगे अंग्रेज है जिन्हां दीआं बणीआं इमारतां, जिन्हां दे बणे पुल, जिन्हां दीआं बणीआं रेलवे लाइनां अज वी सलामत है। तुहाडीआं बणाईआं सड़कां एक साल भी नहीं टिकदीआं। नहीं नेता जी हजे तुसी इस काबल नहीं होए। ए बबुआ हम बिहारी बाबू, हमका भारत देश नहीं चाहिए, हमका तो चाहिए हमारा बिहार। वो दे दियो भारत देश को हम लेकर जाएंगे। भारत साथ में जाएगा? अरे भारत साथ में जाएगा, भारत साथ में जाएगा, भारत साथ में जाएगा, भारत साथ में जाएगा, बस। मैं दस्ता में किधर ना जाऊंगा। नेता खरीदने आ रहे ने, पंडित खरीदने आ रहे ने, टोटे खींचते जा रहे हैं इस भारत देश ने। मैं तो समझता सी कि मेरे टोटे 1947 में हुए सी, पर अज भी कीते जा रहे। ओ की खट लिया पाकिस्तान ने वक्त हो गए, आतंकवाद या भुखमरी? ओए जिहड़े घर रहिंदे हो ओ भारत है, जिथे कूड़ा सुटदे हो ओ भारत नहीं? ओ भी तां भारत है जिस धरती ते अपनियां भैणां नूं राखी बंधदे हो ओ भारत है। उस धरती ते किसे होर दी मां बहन नूं गालां कढ़दे हो भारत नहीं? ओ भी भारत है मेरे दोस्त, जिस दिन कल्ले कल्ले हिंदुस्तानी ने सोच लिया ना कि भारत उसका है, मैं उस दिन अपने आप को आजाद समझा कर, मैं उस दिन अपने आप को आजाद समझा। भारत देश बिकाऊ नहीं है। नाउ वेलकम विपुल शर्मा विद हिज परफॉर्मेंस। मैं भी आपकी तरह एक इंसान हूँ। मेरा नाम नाथुराम गोडसे। हाँ ठीक सुना आपने, नाथुराम गोडसे। वैसे मेरा कोई खुद का परिचय नहीं है, क्योंकि मेरा नाम एक ऐसे महान इंसान के साथ हमेशा के लिए जुड़ चुका है जिसका नाम है मोहनदास करमचंद गांधी। मैंने ही उनको मारा है, मैंने ही उन पर गोली चलाई, और कुछ ही दिनों में मेरी फांसी की सजा है। हाँ लेकिन उससे पहले मैं आपको कुछ बताना चाहता हूँ, ध्यान से सुनिएगा। बचपन से एक अजीब सा लगाव था मुझे हिंदू धर्म के लिए, और हिंदू धर्म को अच्छे से जानने समझने के बाद मुझे गर्व हुआ कि मैं एक हिंदू हूँ। जात पात तके नीचे इन सभी के खिलाफ हमेशा से लड़ता आया हूँ, चाहे वो कोई भी धर्म क्यों ना हो।
और किसी को सबसे गहराई से पढ़कर मैंने अपना गुरु माना तो वो थे गांधी। अहिंसा का नारा लेकर गांधी का प्रभुत्व कांग्रेस पर खूब आ चुका था और कोई भी साधारण सा व्यक्ति अहिंसा के नारे में आ सकता था, लेकिन गांधी ने कोई नेक बात नहीं बताई। राम ने रावण को मारा, कृष्ण ने कंस को मारा, यहां तक कि महाभारत में भी हिंसा हुई, लेकिन हिंसा करना कोई पाप नहीं। लेकिन गांधी, उनके लिए तो हिंसा बहुत बड़ा पाप था। गांधी खुद जाने अनजाने में अहिंसा से हिंसा करने लगे थे। देश में होने वाली तमाम घटनाओं के जिम्मेदार सिर्फ और सिर्फ गांधी थे। पिछले 32 सालों उन्होंने केवल पाकिस्तान का साथ दिया है। लाखों हिंदू मारे जाते थे कराची से बंगाल तक, लेकिन उनके लिए उन्होंने कभी कुछ नहीं किया। और कांग्रेस जो अपने आप को सबसे बड़ी पार्टी मानती है, उसकी वजह से और गांधी की वजह से आज हमारे देश का बंटवारा हुआ है। नहीं देखा गया मुझसे, सोच लिया मैंने इनको तो जाना होगा। मैं जानता हूं मैंने क्या किया है, और हां आप लोग मुझ पर कोई रहम मत करना, क्योंकि मुझे पता है मैंने जो किया सही किया है। गांधी मेरे राष्ट्र के पिता नहीं हो सकते, उन्होंने पाकिस्तान को जन्म दिया, वो उस देश के राष्ट्रपिता हैं। मैं नाथूराम गोडसे अपनी छाती ठोक कर कहता हूं कि मैंने ही गांधी को मारा है। अखंड भारत अमर रहे, वंदे मातरम। चाबी लगाई, स्टार्ट किया और एलीट क्लब तक पहुंचा। तो मेरी बाइक एक सुपर बाइक है, मैं ज्यादा कमाता हूं इसलिए। तो मेरी बाइक ऐसे साउंड करती है, बस ज्यादा दूर नहीं है मेरे घर से क्योंकि मेरा क्लब है। तो मैं अपने क्लब पे पहुंचते ही मैं अपने सबसे पहले इंस्ट्रूमेंट्स चेक करता हूँ, क्या मेरी बेस ठीक है, क्या मेरे स्नेयर्स ठीक है, क्या मेरे हाई हैट ठीक है। तो सबसे पहले मैं अपनी बेस चेक करूंगा, मेरा बेस ओके, माय स्नेयर्स ठीक है, माय हाई हैट सब कुछ ठीक है। अब मैं शुरू ही करने वाला था और सामने से ही एक बॉलीवुड का स्टार आ गया। मैं सोच रहा हूँ यार अभी तो मैंने स्टार्ट करना है, लेकिन बॉलीवुड के स्टार्स को कौन रोक सकता है, लेजेंडरी राजकुमार। अरे यार उनके सामने तो भाई मैं भी बहुत डरता हूँ। तो राजकुमार आते, ए जानी कोई ऐसा बीट बजा जो हम पे सूट करे। मैंने कहा राजकुमार सर आप पे ऐसा बीट कौन सा सूट करेगा। कुछ भी लेकिन तू बजा। मैंने कहा राजकुमार सर पे तो ना मतलब एक फास्ट बीट ही सही लगती है, क्योंकि भाई उनको मैच करना किसी के बस की नहीं है, तो उनके लिए एक फास्ट बीट।
बस यहाँ पे राजकुमार खुश। अब मैंने सोचा था यार अपना शो आगे बढ़ाऊं, मेरे दर्शक बहुत मेरा वेट कर रहे हैं क्योंकि मैं बहुत अच्छा डीजे हूँ। तो ये इतना खत्म ही हो रहा था, लास्ट बट नॉट द लीस्ट अपने धर्मेंद्र बाजी। अब भाई उनको तो कोई नहीं रोक सकता। डीजे वाले मेरी बीट बजा, मेरी बीट बजा, वरना ये ढाई किलो का हाथ नहीं, ये तो सनी का डायलॉग है। मेरा डायलॉग मैं भूल गया। मैंने कहा कोई बात नहीं सर, मैं बीट करता हूँ, आप याद कर लेना। अब इनके लिए मैंने कुछ स्पेशल तैयार किया था, मेरी दोस्ती बहुत फेमस है। ये दोस्ती इतने में खुश। अब मेरा खत्म ही होने वाला था तो मैंने सोचा तुम सभी को जो भी मेरा डीजे देखने आया है मैं उनको अपना टैलेंट हंट का फाइनल एक प्रोडक्ट दिखा दूं जो मैंने एपीजे के लिए दिया, मतलब बनाया था। मैं चाहता हूं मेरा कोई कंट्रीब्यूशन हो इस एपीजे इंस्टीट्यूट के लिए, तो सिर्फ और सिर्फ इस इंस्टीट्यूट के लिए मेरा कंट्रीब्यूशन। एपीजे पजे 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 एपीजे पजे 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 पजे। थैंक यू। किसी ने खूब कहा है, जियो इतना कि जिंदगी कम पड़ जाए, हंसो इतना कि रोना मुश्किल हो जाए। किसी चीज को पाना तो किस्मत की बात है, किसी चीज को पाना तो किस्मत की बात है, मगर कोशिश इतनी करो कि खुदा देने पर मजबूर हो जाए। शुरुआत करते हुए मैं बुलाना चाहूंगी हमारे सबसे पहले पार्टिसिपेंट को जिनका नाम है शिवांग। तो जोरदार तालियों से स्वागत कीजिए शिवांग का। शाम पई लगी आस तेरी, अखा तक दिया तेरिया राम, तेरे बाजा ना कोई दर्दी, किन्नू दिल दा हाल सुना, तारे गिन गिन थक गया दिल पैसा आ सचना तेनु तक बिना मुक जा बिना जिंदड़ी Thank you.
Bye.
Thank you.
Thank you.
Yeah.
दुनिया छूना चाहे मुझको यूं जैसे उनकी सारी की सारी Yeah.
ਨਾ ਮਰੋੜਾ ਤਾਜਾ ਦੇ ਕੱਚ ਦਾ ਸਮਾਨ ਬਿੱਲੋ ਰੱਖ ਸਾਮ ਕੇ ਨੀ ਕਿਤੇ ਸੋਹਣੀ ਤੜਕ ਨਾ ਜਾ ਦੇ
जो अपकमिंग स्टूडेंट्स हैं, जो हमारा टैलेंट है, उसके लिए आज हमारा अपना टैलेंट बैनेट दोसांझ हमारे बीच है। एक बार जोरदार तालियां राइजिंग स्टार के फर्स्ट विनर बैनेट दोसांझ के लिए, जोरदार तालियां। एपीजे कॉलेज ऑफ फाइन आर्ट्स का नाम पूरे देश में रोशन किया है। वी विश यू वेरी बेस्ट ऑफ लक, ऑल द बेस्ट, थैंक यू। मैं तेनु समझावां कि ना तेरे वाजो लग मैंने
मेरा सब कुछ लुट के ही ले गई हो For poster making, Akshit gets the first prize while Arshdeep Singh gets the second. Clay modeling, first prize Rimpi, second prize Dipakshi, third Mandeep. Consolation goes to Shivansh and Dhruv. A big round of applause, students. These are those prize winners, and teachers have got really hard time to get to the prize winners. Semi-classical dance, MA1 dance. Archana, first prize. Kanika, second prize. Shraddha, third prize. Western dance solo. Akash gets the first prize. Mansi again gets the first bracketed. Then folk dance solo. Nidhi gets the first prize. Jasmine gets the first prize. Sukhpreet gets the second prize. Preetinder is bracketed second. Navjot is third. For group folk dance, Bhangra Solitaire gets the first prize. STRJ group gets the second prize. So, I request Madam Principal Dr. Sucharita to please ascend the stage, accompanied by Dr. Amita Mishra, Dr. Sunit, so that prizes can be given. The rising star India, Mr. Bennett Dosanjh, you are requested to kindly ascend the stage. Let's clap for the talent we have got this year from the Talent Carnival, everyone.